कैसी बातें कर रही हो काव्या? इस आदिवासी पागल के लिए? हाँ, आदिवासी ही सच्चे इंसान होते हैं। शहरों में रहने वाले आप जैसे लोग असली जंगली हैं, जो पैसों और पावर के लिए इंसानियत को बेच देते हैं। सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए जीते हैं और किसी चीज के लिए नहीं। काव्या, अब जाइए यहाँ से। ये रिक्वेस्ट नहीं है,